चलते रहो आर्मी की सर रेत ट्रेनिंग बहुत हो गर्म है, रही है मुझसे नहीं चला जा रहा है सर। बहुत अगर तुम्हें गर्म है, फौजी बनना है तो चला तुम्हें नहीं ये जा ट्रेनिंग पार करनी होगी। चलो फौजी बनना है हिंदुस्तान तो ट्रेनिंग पार करनी होगी इसको। हिंदुस्तान जिंदाबाद। सर मुझसे अब और नहीं चला जाएगा। जवान, तुम्हें हार नहीं मानना, चलते रहो। सर मुझे मत बहुत मानना। तेज की प्यास लग रही है, मेरा बहुत गला तेज सूख की रहा है। प्यास सर लग रहा मुझे है, फौजी इसका नहीं गला बनना, मुझे छोड़ दो। बस दो कदम और फौजी चलते रहो। बनने के लिए नहीं अरे ये तो तुम बेहोश हो पास हो गए गया। जवान, तुम्हारा आर्मी में सिलेक्शन हो गया है। क्या मैं पास हो गया? इसका मेरा आर्मी इंडियन में आर्मी में सिलेक्शन हो गया। थैंक यू सो मच सर, मैं फौजी बन गया। मुझे वर्दी कब फौजी मिलेगी बन सर? जवान, जाकर वर्दी लेकर आओ। वर्दी इसका यार है। लो, ये रही तुम्हारी वर्दी। थैंक यू सो मच सर, मैं फौजी बन गया। मेरा बचपन का सपना पूरा हो गया। बचपन का सपना पूरा हो गया। वो देख, बॉर्डर पर ट्रेनिंग चल रही है, ये और देखा फौजी पढ़ने आतंकवादी। वाला है। चलो आओ। भाई गन चल गया यहाँ पे। ये तो आतंकवादी इसको मार दिया। सर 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 को